बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ मारियान। आई होप आप सब ठीक होगे। मेरी दुआ है जो भी रहे ही रहे और हेल्थी रहे। आज के बाद आपको बाज़ार से मुरब्बा खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इंशाल्लाह मार्केट से मिलने वाले मुरब्बे से बेहतर, ज़बरदस्त, ज़्यादा खुशबूदार, ज़्यादा टेस्टी और ज़्यादा खूबसूरत मुरब्बा हम घर पे बनाएंगे। और रेसिपी इतनी आसान है कि आप सोच भी नहीं सकते। तो करना क्या है, आपने वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है। इसका लुक चेक करें ज़रा, कितना शानदार लुक आया है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला हमारी रिस्क में मजीद बरकत अता फरमा। बहुत ही आसान और परफेक्ट मुरब्बे की रेसिपी है। इंशाल्लाह आज की रेसिपी देखने के बाद आप इतना ही परफेक्ट और शानदार मुरब्बा बनाएंगे और इसको 1 से 2 महीने तक महफूज भी कर सकते हैं।